अक्सर आप लोग ने सुना होगा कि अगर हम लोग कहीं भी किसी से मोहब्बत करते हैं और माँ बाप से लड़ना शुरू कर देते हैं, हमें उस टाइम लगता है कि माँ बाप गलत होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता है। माँ बाप हमारे लिए सही कहते हैं, हमें सही रोक टोक करते हैं, यहाँ मत जाओ, ये मत कर, क्योंकि उनको पहचान होती है दुनिया बहुत जालिम है। माँ बाप को कभी ऊंची आवाज़ में ना बोलें कि माँ बाप कभी बुरा कर ही नहीं सकते अपने बच्चों के लिए। तो कभी किसी के लिए अपने माँ बाप से ना लड़ें, क्योंकि बाद में इंसान को एहसास होता है कि हाँ, मेरे माँ बाप ने हमारे लिए सही कहा, हमारे माँ बाप ने किस लिए डांटा, बाद में एहसास होता है। आप लोग को भी हुआ होगा। कमेंट